जद्दा जो सऊदी अरब का दूसरा बड़ा शहर है और मुल्क के मगरबी हिस्से में वाक़ है ये सऊदी अरब की एक अहम बंदरगाह है जो बहरा अहमर पर तमीर की गई है जद्दा दूरी कदीम से ही अहम है क्योंकि यह मक्का से सिर्फ बयासी किलोमीटर के फ़ासले पर है जिसकी वजह से यह ज़ायरीन के लिए एक अहम रास्ता रहा है आज की वीडियो में हम जद्दा शहर की सैर करेंगे जहाँ हम पहले कदीम जद्दा देखेंगे जिसे अलबलद के नाम से जाना जाता है और उसके बाद हम न्यू जद्दा सिटी को देखेंगे तो चलें चलते हैं पहले बलद डिस्ट्रिक्ट की तरफ <गएगा> बलद अरबी जबान का लफ्ज है जिसके मायने हैं कस्बा ये बल डिस्ट्रिक्ट सनसात ईस्वी में आबाद होना शुरू हुआ और यही जद्दा का मरकज़ था अलबल के इतराफ़ में एक हिफाजती दीवारें तमीर की गई थी जो उन्नीस सौ चालीस के अशरा में गिरा दी गई अब इसके चंद बाब ही बाकी हैं जो कि अलबलद की कदीम हदूद के बारे में बताते हैं हकूमत वक्त ने बलद की तजीनों आराइश और इसे एक सियाती मुकाम बनाने के लिए खतर रकम जारी की है तजीनो रईश के साथ साथ बलद की तारीखी बाजारों को भी आबाद किया गया है और आप यहाँ से तकरीबन हर किस्म की अशिया खरीद सकते हैं और यह एक कदीम कैफे है जिसे इसके रवायती अंदाज में बनाया गया है इस कैफे की यमनी चाय बहुत आला है बल डिस्ट्रिक्ट की पुरानी इमारतें और उनकी लकड़ी की गैलरियाँ एक अलग ही मंजरनामा पेश करती हैं आप यहाँ आकर कदीम जद्दा के रहन सहन को महसूस कर सकते हैं ऊंची इमारतें नस्बता तंग गलियाँ और बाजार ये जगह कभी जद्दा के सरगर्मियों का मरकज हुआ करती थी अगरा बल डिस्ट्रिक्ट की सैर पर आएं तो आप इस इमारत को जरूर देखें यह बेतल नसीफ के नाम से मशहूर है ये जद्दा के एक अमीर तरीन ताजर और इस शहर के गवर्नर का घर हुआ करता था सऊदी इनकलाब के बाद इस इमारत को शाही रिहाइश गायब में तब्दील कर दिया गया और इस जगह शाही मेहमानों को ठहराया जाता था अब इस इमारत को म्यूजियम बना दिया गया है और तारीख दान यहाँ पे लेक्चर्स देते हैं ये जगह देखने के लायक है अलबल डिस्ट्रिक्ट में आपको कई तंग गलियां, कदीम दौर के दरवाजे और पुराने लैंप दिखाई देंगे जिनको दोबारा से काबिल इस्तेमाल बनाया गया है ये एक वसी बाजार है पर बहुत सी दुकानें अभी तक बंद हैं। इसके रास्ते कदीम तर्ज पर होने की वजह से इंसान को कन्फ्यूज कर देते हैं मगर अच्छी बात यह है कि आपको हर जगह बाजारों के नाम और सिमत के लिए बोर्ड्स मिल जाएंगे जिसकी वजह से आप आसानी इस बाजार में घूम फिर सकते हैं अलबलद के सैर के दौरान जो चीज़ सबसे ज्यादा दिलकश लगी वो यहाँ की लकड़ी से बनी गैलरीज हैं जिन्हें मकामी लोग रोशन भी कहते हैं इन गैलरीज को लकड़ी में खूबसूरत डिजाइन तराश के बनाया गया है रीखदान बताते हैं कि इन गैलरीज से लोग अंदाजा लगाते थे कि यहाँ रहने वाला कबीला कितना मालदार है जो जितना ज्यादा मालदार होता है वो अपनी इमारत को उतनी ज्यादा लकड़ी के फनपारों से सजाता अलबलत की गलियों में चहलकदमी का भी एक अलग मजा है आम हालात में ये गलियां मुख्तफ दुकानों से सची रहती हैं जो यहाँ पर नट्स मसाला जार अबाया कपड़े अतर और इस तरह की दिगर अशियात करते हैं आप इस जगह की सैर के दौरान शॉपिंग से भी लुत्फानंदोज हो सकते हैं और ये अलबल डिस्ट्रिक्ट की कदीम शाहरा है जहाँ से गुजर के उम्रा या हज के जायरीन मक् जाया करते थे ये उस वक्त जद्दा से मक्का का वाद रस्ता था इसको अलदहाब स्ट्रीट के नाम से भी जाना जाता है यहाँ आपको अरबी तहजीब का असल रंग देखने को मिलेगा You, you अलबल डिस्ट्रिक्ट की शहर का एक खुशगवार दिन था ये काफी बड़ी जगह है और इसको पूरी तरह से देखने के लिए एक से ज्यादा दफा यहाँ आना पड़ेगा चलें अब न्यू जद्दा सिटी की तरफ चलते हैं सऊदी अरब में तेल की दरियाफ्त के बाद यहाँ के मुकामी लोग काफ़ी खुशहाल हो गए थे उनके पास दौलत और गाड़ियाँ तो थी मगर अलबल डिस्ट्रिक्ट में ना तो बड़े शॉपिंग स्टोरस थे और ना ही गाड़ियों के लिए मुनासिब पार्किंग का इंतजाम इसके बायस यहाँ के मुकामी लोग यहाँ से नकल मकानी कर गए और उन्होंने न्यू जद्दा सिटी की बुनियाद रखी आज का जद्दा शहर हर लिहाज से एक मॉडर्न शहर है यहाँ पर बड़े स्टोर्स वसी कार पार्किंग तफरी मकाम और इस तरह की दूसरी सहूलियात की कमी नहीं है अलबलत से निकलकर न्यू जद्दा सिटी में आकर लगता है कि इंसान किसी दूसरी ही दुनिया में आ गया है तो चलिए देखते हैं न्यू सिटी को Beside us, when I need you, you always beside us. When I call you, we get you beside us. When I need you, you always beside us. I'll worry you, I'll worry you, I'll worry you. Yeah. I'll... Ya Allah, abdul Ya Allah, You are the Great Ya Allah, You are the Great When we need anything, You give it to us When we lose something, You send comfort to us When we need anything तो ये सब जदीद और कदीम जद्दा के बारे में था जद्दा शहर के इन दोनों पहलुओं को करीब से देखना वाकई एक अच्छा एक्सपीरियंस था चंद दहाइयों में ये शहर कैसे बदल गया ये कम ही देखने को मिलता है हम उम्मीद करते हैं कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई जगह पर अल्लाह हाफिज थैंक्स फॉर वॉचिंग फॉर मोर इंटरेस्टिंग वीडियो सब्सक्राइब टू आवर चैनल